आपने भैंसों की गर्दन पे प्ले बटन क्यों टांग रखे हैं? अरे भैंसे नहीं है वो आप छोटी वाली देख रहे हो, वो गीता है। वो हमने 100K पर ली थी तो सिल्वर बटन उसको दे दिया। 2 लीटर दूध देती है ये। और वो बड़ी वाली आप देख रहे हो, वो बबीता है। वो हमने 1 मिलियन पर ली थी तो गोल्डन बटन उसको दे दिया। 4 लीटर दूध देती है वो। और डायमंड बटन हमने सविता को दे दिया। हाँ, वो 6 लीटर दूध देती होंगी। सविता भाभी हमारी। अशोक भैया की वाइफ है ये, सविता भाभी। कैसी बात कर रहे हो आप? वो सिर्फ अशोक भैया को दूध देती।